Hi friends, my name is Dolly. First of all, I welcome you in my YouTube channel. दोस्तों सर्दियां शुरू हो चुकी हैं और सर्दी के मौसम में एक प्रॉब्लम और शुरू हो जाती है, जुकाम होना, कफ हो जाना, गले में खराश होना, सर दर्द शुरू हो जाता है और आंखों में पानी भी आता है। फ्रेंड्स, ये प्रॉब्लम सिर्फ बड़ों को नहीं, ये प्रॉब्लम बच्चों को भी होती है। तो आज मैं आपको एक ऐसा सॉल्यूशन बताऊंगी जिसका इस्तेमाल करके आप अपने गले की खराश, सर दर्द और जुकाम से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप मेरे चैनल से जुड़ जाएं और मेरी इसी तरह की वीडियोज आसानी से देख सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 1 कप पानी लीजिए और इसको गैस पर रखिए। फ्रेंड्स, इसमें आप एक अदरक की गांठ डालिए और इसमें 3 से 4 काली मिर्च और 3 से 4 लौंग डालिए। इन दोनों को आप कूट कर डालें और इसमें थोड़ी सी दालचीनी डालें और एक बड़ी इलायची को अच्छे से कूट कर डालें और 3 से 4 छोटी इलायची, जिसको हरी इलायची बोलते हैं, इनको डालें और एक पीपल का टुकड़ा डालें कूट कर और 3 से 4 तुलसी की पत्तियां और 1 चम्मच चाय की पत्ती। फ्रेंड्स, जब ये पकता पकता आधा कप रह जाए तो आप इसमें अपने स्वाद के अनुसार दूध और चीनी डालें। अब ये एक चाय के रूप में तैयार हो जाएगी। इसको आप रोज रात को सोते समय खाना खाने के बाद पिए। फ्रेंड्स, ध्यान रखें, इसके पीने के बाद आप कोई भी ठंडी चीज़ ना खाएं और ना ही पिए, और अगर आप पानी पिए तो उसको भी गुनगुना कर कर पिए। फ्रेंड्स, ये एक ऐसी टी है, आप इसका 3 से 4 दिन तक रेगुलर इस्तेमाल करें। इसके बच्चे, बड़े और सभी इस्तेमाल कर सकते हैं, सभी पी सकते हैं और अपने गले की खराश को, जुकाम को, सर दर्द को आसानी से दूर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की मेरी वीडियो खत्म होती है। यदि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो, लाइक कीजिए। आपको कैसा रिजल्ट मिला इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइए और अपने रिलेटिव्स को मेरी वीडियो शेयर करना ना भूलें। तो मिलती हूँ अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।